गाइस व्हाट्सअप, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस अभी कुछ ही देर पहले मेरा एक पार्सल आया है, तो जो कि उस पार्सल में है मेरा ट्राइपॉड जो कि मैंने नया खरीदा है। उसका प्राइस है 1000 रुपीज़। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आज हम लोग उसका अनबॉक्सिंग करेंगे और रिव्यू भी करूँगा मैं उस ट्राइपॉड का। और गाइस एक और अनाउंसमेंट है मेरे न्यू चैनल के बारे में। सो गाइस मेरे नया चैनल है गेमिंग के बारे में। सो मेरे नए चैनल का नाम है शम्स गेमिंग। सो गाइस उस चैनल पे जाके सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो सबसे पहले मैं उस पर वीडियो एक अपलोड करूंगा, उसके बाद ही आप सब्सक्राइब कर पाओगे, वरना आप सर्च करोगे तो मेरा चैनल नहीं आएगा। पहले मुझे वीडियो अपलोड करनी पड़ेगी। और गाइस प्लीज़ पबजी की रिक्वेस्ट मत करना, क्योंकि मैं पबजी नहीं खेलूंगा। सो गाइस चलिए अब उसको अनबॉक्सिंग करते हैं, हमारे ट्राइपॉड को। ओके सो गाइस मेरा पार्सल मुझे कुछ इस तरह के डब्बे में मिला था। सो अब इसको अनबॉक्स करते हैं। तो इस तरह का कुछ बैग है और यहाँ पे रस्सी भी दी हुई है इसको हैंग करने के लिए अपने पीठ पे, अगर कहीं आपको ले जाना है तो। मैं इसका पैकेट खोलता हूँ। यहाँ पे एक नॉट टाइप की कुछ चीज़ है, इसको खींचूंगा तो ये खुल जाएगा। ओके गाइस सो फाइनली हमारा ट्राइपॉड यहाँ पे निकल रहा है। और इस बैग में और भी कुछ है। ये है मोबाइल के लिए गाइस। यहाँ पे एक स्क्रू के लिए है और यहाँ पे एक स्क्रू के लिए है गाइस। गैस तो मैंने इसको बैग में से निकाल लिया है। तो गैस अब मैं इसको प्लास्टिक में से निकालूंगा। तो मैंने इसको प्लास्टिक से निकाल लिया है। अब इस मोबाइल जिसमें मोबाइल लगाना है उस होल्डर को भी निकाल लेते हैं। ओके गैस तो मैंने ये दोनों चीज़ निकाल ली हैं। सो मैं अभी आपको ये खोल के दिखाता हूँ। ओके गाइस तो मैंने अपना ट्राइपॉड प्लास्टिक से निकाल लिया, तो अभी मैं आपको इसे खोल के दिखाता हूँ। तो सबसे पहले मैं ऐसे खोलूँगा और ऐसे यहाँ पे तीनों लेग्स में 3 ऐसे लॉक लगे हुए हैं, तो इन तीनों को खोलूँगा ऐसे एक एक करके। ये सब ऐसे करके खींचूँगा। सो ऐसे 50 इंच लॉन्ग है और इसको अभी फिर से लॉक करना है।
खोल लिया, तो अब मैं आपको एक बार इसको पास से और दिखाता हूँ ऊपर से। ओके गाइस, सो ये है ट्राइपॉड 50 इंच का, पूरा ऊपर से नीचे। सो गाइस ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, भारी भी है। सो गाइस अगर आपको भी बाय करना है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इसका। सो अब यहाँ से दिखाता हूँ। सो गाइस ये प्लेट है जहाँ पे मेरा मोबाइल होल्डर लगेगा, तो इसको मैं यहाँ से उठाऊंगा। ओके, और गाइस यहाँ पे एक और अच्छी चीज़ भी है जिससे आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे एक वाटर बबल है, आप देख सकते हैं। तो मैं एक बार इसको ऐसे करके दिखाता हूँ। सो गाइस देखिए ये मूव कर रहा है जो बबल है, तो ये बताने के लिए कि ये कितने एंगल में है। अगर ये मिडल में है तो मतलब ये पूरा सीधा है एकदम, पूरा प्लेट जो है। तो ये बबल काफ़ी काम का है। और गाइस ये इसको खोलने के लिए है, ये जो यहाँ पे दिया हुआ है ये स्क्रू। तो ये ऐसे खुल जाएगा और ये फिट करने के लिए है मोबाइल होल्डर में। और गाइस एक और इसमें अच्छी चीज़ है कि ये और भी लंबा होगा। इसको अगर मैं यहाँ से खोलता हूँ तो ये और ऊपर जाएगा। वैसे ये इतना ही ऊपर जाएगा। और अब मैं इसको टाइट कर देता हूँ। तो वैसे ये इतना बड़ा है। ओके, सो अब मैं इसमें अपना ट्राइपॉड फिट करूँगा। और गाइस ये एक और स्क्रू है यहाँ पे, ये इस चीज़ के लिए है कि मैं इसको यहाँ से ऐसे पकड़ के ऐसे मैं इसको घुमा भी सकता हूँ। ऐसे ऐसे मैं घुमा भी सकता हूँ, इसको ऊपर नीचे भी कर सकता हूँ। लेकिन ऊपर नीचे करने के लिए इसको मुझे टाइट करना पड़ेगा। ऐसे करके मैं टाइट करूँगा तो ये ऊपर नीचे नहीं होगा, और अगर मैं ऐसे इसको लूज़ कर दूँगा तो ये ऊपर नीचे होगा। सो गाइस अब मैं इसमें अपना मोबाइल होल्डर फिट करता हूँ। ओके गाइस, सो अब यहाँ पे मेरा जो मोबाइल होल्डर है मैं वो लगाऊंगा। इसको एक बार अच्छे से सेट करना होता है ऊपर से देख के। सो लीजिए गाइस, मेरा जो ट्राइपॉड का मोबाइल होल्डर है वो भी लग गया है इसमें। और मोबाइल लगाना होगा तो मैं इसको ऐसे जस्ट खींचूंगा। ऐसे आपको दिख रहा होगा शायद, मैं दिखाता हूँ। मैं इसको ऐसे खींचूंगा और तो इसमें मोबाइल लगा दूंगा। और गाइस अब मैं आपको मोबाइल लगा के दिखाता हूँ इसमें। ओके गाइस, तो मेरा मोबाइल का कैमरा यहाँ पे लग चुका है। सो गाइस अगर मुझे इसे एंगल में लाना है जैसे कि ऐसे, तो मैं इसका यहाँ पे स्क्रू टाइट करूँगा। यहाँ पे जो स्क्रू दिया हुआ है ये वाला, मैं आपको टाइट करके दिखाता हूँ इसको। सो नाउ गाइस आप देख सकते हैं कि मेरा एंगल यहाँ पे सेट हो गया है स्क्रू को टाइट करने से। और मैं इसको किसी भी एंगल में सेट कर सकता हूँ। मैं इसको सीधा भी कर सकता हूँ, और अगर मुझे इसको थोड़ा रोटेट करना है तो मैं इसको यहाँ पे ऐसे कर दूँगा रोटेट। तो ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। तो गाइस इसको वर्थ बाएंगे, बड़ा मस्त ट्राइपॉड है। और आगे की वीडियोस मैं इसी ट्राइपॉड से रिकॉर्ड करूँगा, क्योंकि मेरा जो पुराना वाला होल्डर था वो काफ़ी हिलता था, तो डिस्प्ले ख़राब हो जाता था, तो इसलिए मैंने ये बाय किया है। ठीक है, तो मैं जो अभी ये सीन शूट कर रहा हूँ ये मैंने ट्राइपॉड में लगा के शूट कर रहा हूँ। मैं आपको दिखाता हूँ। सो गाइस इस तरह से आप एकदम मस्त वाला सिनेमैटिक शूट ले सकते हैं इस ट्राइपॉड कैमरा से। तो काफ़ी सिनेमैटिक भी लगता है ऐसे शूट करने पे, थोड़ा घुमा के।
और गैस आपका इसमें डिस्प्ले भी नहीं हिलेगा, कैमरा भी नहीं हिलेगा आपका, क्योंकि ये ट्राइपॉड एकदम स्टेबल रहेगा। तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा, कोई भी कहीं भी आप जाते हो तो उसको शूट करने के लिए। सो गैस, अगर आपको ये आज का ट्राइपॉड का अनबॉक्सिंग वाला वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सो बाय गैस, टेक केयर, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।